वालेकुम गाइस मैं हूँ सफ़वान इकबाल और आप देख रहे हैं कुकिंग विद सफ़वान इकबाल उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे गाइस आपको तो पता है कि सर्दियाँ चल रही हैं और सर्दियों के एतबार से इतनी ज़बरदस्त रेसिपी आज आपके लिए लेकर आया हूँ जिसके फ़ायदे बेइंतहा हैं अगर आपको जोड़ों का दर्द है या हड्डियों की कमज़ोरी है या कुत मुदाफियत में कमी है या हजमे का निज़ाम खराब है या स्किन या बालों का मसला है तो आपने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना आपने ये रेसिपी एक दफा बना के खानी है तो आपकी ये सब प्रॉब्लम की छुट्टी हो जाएगी तो आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसी कौन सी रेसिपी है जिसके इतने ज़्यादा फायदे हैं तो लो जी ये है बकरे के पाए की रेसिपी यहाँ पर हमने एक बकरे के पाए लिए हैं तीन मीडियम प्याज लिए हैं बाकी मसाले हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे तो चलते हैं बगैर किसी देरी से अपनी रेसिपी की तरफ तो सबसे पहले हमने पाया को अच्छी तरह धो लेना है इसको प्रेशर कुकर के अंदर डालेंगे इसके बाद तीन मीडियम प्याज इसके अंदर ऐड करेंगे प्याजों को बारीक काट लेंगे इसके बाद इसके अंदर दो मीडियम साइज के टमाटर डालेंगे टमाटर आपने फ्रेश और रेड कलर के लेने हैं इसके बाद इसके अंदर हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून नमक हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे इसके बाद इसके, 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 इसके अंदर वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे इसके बाद इसके अंदर आधा जग पानी का ऐड करेंगे पानी आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं इसके बाद आप प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे ढक्कन एहतियात से बंद करना है आप पायों को 30 मिनट तक प्रेशर देंगे आपने इस बात का ख्याल रखना है कि प्रेशर आपने पूरे 30 मिनट ही देना है अगर आप प्रेशर कम देंगे तो पाए कच्चे रह जाएंगे तो फिर इनको गलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा तो आप प्रेशर कुकर को खोल लेंगे तो आप ये देख सकते हैं कि हमारे पाए जो हैं वो गल चुके हैं और यहाँ पर हमारी तकरीबन आधी रेसिपी भी मुकम्मल हो चुकी है आप ये देख सकते हैं कि हमने कितनी आसानी से आधी रेसिपी मुकम्मल कर ली है तो आप एक पैन के अंदर ये पाए सारे डाल देंगे एहतियात के साथ यहाँ पर आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अब वीडियो का कोई पार्ट स्किप नहीं करना क्योंकि आपके पाँव का जो टेस्ट और जायका बनेगा वो इन स्टेप्स को फॉलो करने की वजह से बनेगा तो वीडियो में बने रहिए तो यहाँ पर हम अपने पाए चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे इसी दौरान अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही है आपको ऐसा लगता है कि हम थोड़ी सी भी मेहनत कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें यह आपकी तरफ से इनाम है तो देखिए जी हमने चार से पाँच मिनट तक अपने पाइप का हैं तो आप इसके अंदर एक बड़ा चम्मच घी का डालेंगे इसके बाद पाँच कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे हरी मिर्च आपने प्रेशर कुकर के अंदर बिल्कुल भी नहीं डालनी अगर आप प्रेशर कुकर के अंदर डालेंगे तो आपका सालन कड़वा हो जाएगा क्योंकि प्रेशर कुकर को हमने 30 मिनट के लिए लगाया है तो ये छोटी छोटी टिप्स होती है इनका खास ख्याल रखा करें तो यहाँ पर पायों को अच्छी तरह घी के अंदर भून लेंगे अगर आप पायों का गाढ़ा शोभा पसंद करते हैं तो सो वेल अगर आप मेरी तरह पतला शरबा पसंद करते हैं तो इसके अंदर आधा जग पानी का और डाल देंगे तो इसके बाद इसके अंदर वन टेबल स्पून गर्म मसाला ऐड कर गर देंगे गर्म मसाला आपने साबुत डालना है अगर आप इसके अंदर पीसे हुए मसाले डालेंगे तो क्योंकि पायों को हमने बहुत देर तक पकाना होता है तो इसकी वजह से इसकी खुशबू और टेस्ट दोनों ख़राब हो जाएंगे तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं इनका ख़ास ध्यान रखा करें आप ये देख सकते हैं कि हमारे पायों का कदर चेंज हो चुका है ये निशानी है कि अब हमारे पाए जो उनसे पकने के बिल्कुल करीब हैं तो आप ये देख सकते हैं कि वो जो घी हमने डाला था वो अब ऊपर आना शुरू हो गया है तो इसको मज़द दस मिनट तक पकाएंगे आपने इसके ऊपर ढक्कन लगा देना है और मीडियम टू लो फ्लेम करके 10 मिनट तक और पकाना है ताकि जो हमने पानी डाला था वो पायों के साथ एक जान हो सके तो ये छोटे छोटे स्टेप्स हैं इनको ध्यान से फॉलो किया करें इससे आपके खानों में और ज़ायक़ों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है तो आप ये देख सकते हैं कि 10 मिनट हो चुके हैं तो हमारे पाए भी तकरीबन तैयार हो चुके हैं इसी दौरान आपसे फिर एक दफ़ा रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें ये आपकी तरफ से प्यार होता है तो अब इसके अंदर चार से पांच साबुत हरी मिर्च ऐड करेंगे हरा धनिया की गार्निशिंग कर लेंगे हरी मिर्च और हरा धनिया एंड के ऊपर लाजमी डाला करें इससे आपके खाने का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है इसके बाद अदरक गार्निशिंग कर लेंगे तो ये छोटे छोटे स्टेप्स होते हैं इनको फॉलो करने से आपके खानों में जायकों में बहुत ज़्यादा इजाफा होता है तो इनको मिस ना किया करें तो फाइनली गाइस हमारा सलन बिल्कुल तैयार हो गया है अब हमने एक लास्ट स्टेप है इसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना अब यहाँ पर हम फ्लेम बंद कर देंगे इसके बाद अब हम दो मिनट तक इसको ढक्कन दे के बंद रखेंगे ताकि हरी मिर्च हरा धनिया और अदरक का जायका सालन के अंदर आ जाए तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं इनको फॉलो किया करें मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ ये बिस नहीं करने वाली होती देखने में ये बहुत सिंपल लगती हैं तो अब इनको एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे ये आप देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं पाए तो अब हम चलते हैं इसकी फाइनल लुक की तरफ फ़ाइनल लुक आपने नहीं करनी है हमारी मेहनत का नतीजा होता है तो ले जी माशा ये देखे जी मेरे अल्लाह की शान उसकी रहमतें और बरकतें जो उसने हमारे हाथ में दी हैं आप ये देख सकते हैं कि हमने कितनी आसानी से और कितने अच्छे खुशबूदार और जायकेदार बकरे के पाए बनाए हैं तो रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर कमेंट करें चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में अफिश